अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब फिट फाट होंगे। मैं हूं मोहम्मद अरम नवीद और हमसे पेट्स किंगडम चैनल में आपको वेलकम करता हूं। तो व्यूअर्स, आज की वीडियो एक नई सोच के साथ कि मैं अपने व्यूअर्स के लिए कुछ ऐसा करूं जिससे उनको अपने केजीज, अपने पेट्स को दिखाकर बेस्ट से बेस्ट इन्फॉर्मेशन मिल सके। तो अपना टॉपिक स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें अगर ये वीडियो आपको पसंद आए। तो व्यूअर्स, अपने टॉपिक की तरफ आते हैं। तो फिर आज की वीडियो में मैं आपके लिए खुशखबरी लाया हूं कि आप व्यूअर्स अपने पेरेंट्स की वीडियो मुझसे शेयर कर सकते हैं। अगर किसी भी भाई के, किसी भी दोस्त के पेरेंट्स जो हैं वो ब्रीड नहीं कर रहे, काफ़ी अरसे से आपने रखे हुए हैं, ऐसा नहीं कि अभी आपको 15-20 दिन हुए हैं पेरेंट्स लाए तो आप उसकी वीडियो शेयर करें। नहीं, जिनको 2 से 4 माह 5 माह हो चुके हैं या इससे ज़्यादा टाइम है लेकिन अभी तक ब्रीड नहीं मिली, वो अपने केज की वीडियो शेयर कर सकते हैं, वो पिक्चर्स शेयर कर सकते हैं, जो कि मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में अपलोड करके उन्हें गाइडलाइन बताऊंगा, जो कि सब देखने वालों के लिए भी बेनिफिशियल होगी, फ़ायदेमंद होगी और आपके बर्ड्स भी इंशाल्लाह ब्रीड में ज़रूर आएंगे। तो आप अपनी वीडियो शेयर कर सकते हैं मेरे फेसबुक लिंक में, मेरे फेसबुक अकाउंट में, मैसेंजर में सेंड कर सकते हैं, जिसे मैं डाउनलोड करके उसमें जो मसाइल होंगे वो आप तक लाजमी पहुंचाऊंगा यूट्यूब के ज़रिए। तो अपना नाम भी आप बता सकते हैं, एड्रेस बता सकते हैं और वो डिटेल बता सकते हैं अपनी वीडियो में ही कि कितना टाइम हुआ आपको ये बर्ड्स रखे, ताकि उसको मैं अटैच करके आपको बेस्ट गाइडलाइन प्रोवाइड कर सकूं। तो ये आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद चीज़ होगी और सब देखने वाले व्यूअर्स के लिए भी। जो अकाउंट है मेरा फेसबुक का वो सेम नाम से है, अरहम से पेट्स किंगडम के लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा। आप वहां से डायरेक्ट लिंक करके मुझे वीडियो सेंड कर सकते हैं, लेकिन वीडियो सेंड करने के बाद आप इसी वीडियो या किसी भी वीडियो के नीचे मुझे कमेंट मस्ट कर दिया करें कि मैंने वीडियो सेंड किया है, वो आप देख लें। क्योंकि मैं वो अकाउंट बहुत कम जो है वो ओपन, क्योंकि वो अकाउंट में काफ़ी ज़्यादा मैसेजेस आते हैं जो कि नीचे चले जाते हैं, तो फिर जो रिसेंट मैसेज होते हैं वो ही पढ़े जाते हैं, नीचे वाले मैसेजेस नहीं पढ़े जाते। तो आई होप ये वीडियो और इसके बाद आने वाली सब वीडियोस आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होंगी। थैंक यू सो मच, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।